बीकेसी न्यूज बुंदेलखंड चुनौती में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की एक खास खबर पर। जनपद ललितपुर में पुलिस की हकीकत सामने आई। बंदवा चौकी को रात 11 बजे की हकीकत को देखकर तो होश ही उड़ गए। ऐसा महसूस हुआ कि बंदवा चौकी अंतर्गत निवासियों की तो खैर ही नहीं है, पर पुलिस चौकी ही सुरक्षित नजर नहीं आ रही है। जबकि बंदवा चौकी काफी इंटीरियर क्षेत्र है, जहां पर कई आपराधिक किस्म के अपराधी घूमते हैं, जहां हकीकत में पुलिस की जरूरत है, लेकिन यहाँ की पुलिस खराटे मार रही है। जबकि एक निर्भीक निडर पत्रकार वहां जाकर वीडियो बनाते रहे और पुलिस बेहोश होती रही। इस बेहोशी का कारण क्या है? यहाँ पर चौकी इंचार्ज महिला पारुल सिंह चंदेल जी हैं, उनकी कुर्सी भी खाली पड़ी साफ नजर आ रही है। क्या होगा बंदवा चौकी अंतर्गत निवासियों का, जबकि पुलिस को ड्यूटी पर सोना ही नहीं चाहिए। हेलो बीकेसी न्यूज बुंदेलखंड चुनौती से मनोज कुमार सोनी, जिला ललितपुर, उत्तर प्रदेश की रिपोर्ट।